बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम बजवात सेक्टर के इलाके में मौजूद हैं। दरियाए तवी से थोड़ा सा आगे है। ये कल पुल जो है, ये पुली जो आप देख रहे हैं, ये कल टूट चुकी थी बिल्कुल पानी की वजह से। कल इसको बनाया है, लेकिन अब गुज़िश्ता रात में पानी इतनी तेज़ी से आया है कि ये आप देख सकते हैं इस वक्त मौजूदा जो सूरत हाल है। और यहाँ से आगे तकरीबन 80 से ज़ायद देहात ऐसे हैं जिनकी ये गुजरगाह है, जिनका ये रास्ता है, यहाँ से गुजर के आगे की तरफ जाते हैं। लेकिन अभी इनका रास्ता फिल वक्त मुनक़ते है। आला आमद रफ्त के लिए रास्ता बिल्कुल रोक दिया गया है। और बड़ी तेज़ी से पानी जो है इंडिया की तरफ से जो है वो बढ़ रहा है। सामने बॉर्डर का एरिया है।